दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। ये हमारे पास शार्क कंपनी 650 सुकाम कंपनी का एक इन्वर्टर आया है। इसमें प्रॉब्लम गाइस आउटपुट की है। पहले तो इसमें प्रॉब्लम बैटरी लो की थी, लेकिन अभी ये सही हो चुका है। तो आउटपुट के बारे में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम इसको ऑन करेंगे। ये देखिए, ये ऑन हो गया और इन्वर्टर भी ऑन है, स्विच ऑन थी पहले से। ये देखिए ऑन ऑफ सही है। जैसे ही हम इसको लगाएंगे लाइट में, ये देखिए ये मेंस ऑन दिखाएगा और ब्लिंक करेगा। और दिख रहा होगा आपको, करीब से दिखाएंगे। ये देखिए मेंस ऑन, ये दिख रहा होगा मेंस ऑन दिखा रहा है। हम ऐसे दिखाएंगे, यहाँ पे देखिए अभी देखिए बंद हो गया, लेकिन मेंस ऑन इसका दिखा रहा है। करीब से देख सकते हैं। हम थोड़ा ब्राइटनेस को कम करेंगे। अब देखिए दिख रहा होगा। और जैसे ही प्लग को निकालेंगे और फिर से ऑन करेंगे तो ये ऑन हो गया इन्वर्टर। और जैसे ही हम इसको लाइट में लगाएंगे, वैसे ही फिर से ये उसी हालत में हो जाएगा, बीच साउंड। तो फटाफट हम इसको खोल लेते हैं। ये खुल गया है। अब इसमें सबसे पहले हमको चेक करना है इनपुट। सबसे पहले इनपुट चेक करेंगे। तो इनपुट चेक करने के लिए दूर पूरा दिखे, ये हमारा जो AC 220 वोल्ट आता है, इसमें पहले हम इसको लगा देंगे और उसके बाद इसको रखेंगे 750 वोल्ट पे DC पे। इसको यहाँ पे रख देते हैं ताकि आपको दिखे। और ये हमारा ये जो जैक है, ये इनपुट और आउटपुट का है। और ये कॉमन है ट्रांसफार्मर का, ये इससे जॉइंट है जो मेन है। तो एक कॉमन पे रखेंगे हम यहाँ पे, और एक इस पे रखेंगे। तो देखिए इसमें आ रही है इनपुट, ये जो है डायोड पे जाता है। ये फ्यूज़ अगर ख़राब हो तो डायोड को सेंस करके बता दे कि ये ख़राब है। और दूसरा ये आउटपुट का है, जो कि कुछ भी नहीं आ रही है, ये थोड़ा बहुत आ रही है। और तीसरे पे देखेंगे जो इनपुट देता है, जो बाहर से इनपुट आती है 220 वोल्ट डायरेक्ट लाइन, वो देखिए बिल्कुल नहीं दे रहा है। अब यहाँ पे चेक करेंगे फ्यूज़ पे, तो एक फ्यूज़ पे आ रही है और दूसरे पे नहीं आ रही है। इसका मतलब फ्यूज़ से गड़बड़ी है। तो सबसे पहले हम फ्यूज़ को चेक करेंगे निकाल के। लाइट को बंद कर देंगे। हम फ्यूज़ को निकाल के चेक करेंगे। ये हमारा फ्यूज़ है और इस फ्यूज़ को चेक करेंगे हम कॉन्टिन्यूटी से। हम कॉन्टिन्यूटिव कर लेंगे। ये देखिए अब इसको चेक करेंगे। ये देखिए फ्यूज़ ख़राब है, इसका फ्यूज़ ख़राब है, इस वजह से बीप साउंड कर रहा था। फिर से चेक कर ले रहे हैं, ये बीप साउंड नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये ख़राब है। तो इसकी जगह पे हम दूसरा फ्यूज़ लगाएंगे और इसको भी चेक कर लेंगे। जो ये वायर है, ये वाला वायर ब्राउन वाला मेन है, इसको चेक कर लेंगे। देखिए बिल्कुल ओके है। और ये वाला भी बिल्कुल ओके है। आउटपुट का प्रॉब्लम जो आता है और इनपुट का प्रॉब्लम जो आता है, यही जैक से ही आता है यहाँ से ज़्यादातर। आप पहले इसको ही चेक करें। उसके बाद यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है CT, ये भी ख़राब था हमारा, वो हमने चेंज किया है पहले से ही। ये देखिए ये हमारा CT 100 के नाम से था, CTC 100 के नाम से, और इसको हमने चेंज कर लिया यहाँ पे।
ये भी ख़राब होता है, ये चेंज ओवर भी ख़राब होता है, ये भी चार्जिंग में ये आईसी भी ख़राब होती है। तो ये सब आप स्टेप बाय स्टेप चेक कर लें। और ये पिन नंबर 26 में भी आप चेक कर लें। ये जो माइक्रो कंट्रोलर है ये 650, ये देखिए लिखा हुआ है, इसे भी चेक कर लें। और बाकी इसमें सब कुछ ओके है। तो अभी हम दूसरा फ्यूज़ लगाएंगे। अच्छा वाला फ्यूज़ लगाएंगे। ये देखिए हम नया फ्यूज़ लेंगे जेन्युइन कंपनी का। ये सेम है, ये देखिए सेम है, एक ख़राब है एक सही है। ये वाला देखिए, ये वाला देखिए, ये वाला ख़राब है। और ये वाला ये भी नहीं बता रहा है, ये भी नहीं बता रहा है, ये भी नहीं बता रहा है। इसका मतलब ये भी ख़राब है। हम दूसरे को चेक करेंगे। बता नहीं रहा है, ये सीरीज से चेक करेंगे, हो सकता है कंटिन्यूटी से ना बताए। तो हम ख़राब वाला भी चेक करेंगे पहले। ये देखिए नहीं बता रहा, ये बता रहा है, और ये वाला भी बता रहा है ये ख़राब है। तो मतलब ये कंटिन्यूटी ढंग से लग नहीं पा रही थी, इसी वजह से ये सही है। तो हम ये ख़राब वाला फेंक देंगे। और ये दोनों सही था, ये हमारी कंटिन्यूटी सही नहीं बता रही थी, इसको हटा देंगे। और इसको लगा के चेक करेंगे। फिर इसको टाइट कर लेंगे। अब कंटिन्यूटी चेक करें। अब ये फ्यूज़ पे फ्यूज़ को चेक करेंगे। देखिए बता रही है वो फ्यूज़ पे पॉलिश होती है, इसीलिए वो चेक नहीं हो पा रहा था। अब इसको 750 वोल्ट पे कर लेंगे और इसको ऑन कर देंगे। ये हमारा इन्वर्टर ऑन हो गया है। अब इसके पीछे एक बल्ब लगाएंगे चेक करने के लिए। 7 वाट का बल्ब हम लगाएं, आप कोई से भी लगा सकते हैं चेक करने के लिए। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। जो नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हम सीरियल में लगाएंगे पहले। ये देखिए अब ये मेंस देने लगा है और ये दिखाने लगा है। और इसमें भी देखिए चार्जिंग का ऑप्शन शो होने लगा और ये सीरीज ग्लो करने लगी है, ये देख सकते हैं। तो छोटा सा फॉल्ट था, लेकिन बहुत परेशान कर सकता है ये छोटा सा फॉल्ट आपको। हमें भी बहुत परेशान किया, पहले तो हम समझ नहीं पाए, उसके बाद ये चेक किए तो ये फॉल्ट था। तो हम सोचे इसकी वीडियो बना लें। तो अब हम इसको डायरेक्ट में लगाएंगे और चेक करेंगे। और इसमें हमने एम्पियर मीटर लगा रखा है ऑलरेडी, दूर से दिखाएंगे आप। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एम्पियर मीटर है, ये 12 वोल्ट से कनेक्ट कर रखा है। ये एमसीबी लगी हुई है, यहाँ से ये 12 वोल्ट कनेक्ट है और ये मेंस है। तो हम इसको ऑन करेंगे। ये देखिए 255 वोल्ट डीसी, ये एसी है, ये डीसी है। तो ये देखिए करंट उठा लिया और इसका फ़ैन अभी नहीं चल रहा है। और क्योंकि हमारी बैटरी फुल चार्ज है, आप देख सकते हैं मेरी बैटरी पूरी फुल चार्ज है यहाँ पे, ये देखिए। तो इसी वजह से ये नहीं चल रहा है। अब इसको हम लोड डालेंगे 200 वाट का, तो इसमें फ़ैन चलाएंगे क्योंकि चार्जिंग के वक्त ये फ़ैन चलना चाहिए। थोड़ा दूर कर देंगे और इसमें 200 वाट का बल्ब लगाएंगे और
दूसरे वाले इन्वर्टर को बंद कर देंगे तो इस पर लोड पड़ेगा तो ये उठा लेगा। तो हम 200 वाट का बल्ब लगाएंगे इसमें। अभी हम इसको 200 वाट का बल्ब लगाएंगे। ये देखिए 200 वाट 200 वाट का बल्ब हमने लगाया और हमारा एम्पियर उठा इसमें। अब इसको बंद करेंगे। अब देखिए इसका फ़ैन ऑन हो गया है, करीब से दिखाएंगे आपको। ये देखिए, और इन्वर्टर को कर देंगे मेंस कर देंगे ऑन। अब ये चार्जिंग उठाएगा, ये चार्जिंग उठाएगा तो एम्पियर यहाँ पे बढ़ेगा। अब ये चार्जिंग उठा लेगा। ये देखिए अभी फ़ैन चल रहा है और एम्पियर देखिए उठा लिया, देख सकते हैं। और हम इसको कर देंगे बंद। और आप यहाँ देखिए ये चार्जिंग हो रहा है, करीब से दिखाएं। ये देखिए फ़ैन भी चल रहा है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें।